फ्रेंड्स, तो आज हम आए थे एरोप्लेन वाले रेस्टोरेंट में खाना खाने। तो आज हमें ना बहुत मज़ा आने वाला है। चलिए मैं आपको आगे की वीडियो में दिखाती हूँ। ये है उसका एंट्रेंस में थोड़ा सा सजा हुआ है, लाइक ऐसा यहाँ पे गार्डन बना दिया है और पीछे की साइड इसमें स्विमिंग क्लासेस लगती है। बेसिकली ये स्विमिंग क्लासेस की जगह है। तो यहाँ पे मैं, मेरी बहन और मेरा भाई खेल रहे थे। मेरा भाई उधर चला गया और अभी मैं और इजलीन उधर जा रहे थे स्विमिंग क्लासेस में देखने। मेरा भाई वापस आ गया। तो हम आए थे एरोप्लेन रेस्टोरेंट में खाने खाने। तो यहाँ पे बिल्कुल अंदर आके ऐसा लग रहा है कि रियल एरोप्लेन है। सच में बिल्कुल रियल एरोप्लेन लग रहा है। तो हमने बहुत सारी चीज़ें ट्राई करी यहाँ पे और इसका रिव्यू अच्छा था, उतना भी ख़राब नहीं था। लेकिन हाँ, थोड़ा सा इनके मंचूरियन में टेस्ट बेकार था। तो बस बाकी सब अच्छा लगा। आपको कैसे लगा ये वीडियो? बाय बाय।